जनाब ये फ्रिज है एलजी का, ठीक है जनाब। और ये इन्वर्टर है, ठीक है। इसका चौक था, गैस डाल दी है। अब ये 5 मिनट चलता है और 5 मिनट के बाद इसका मोटर ट्रिप हो जाता है और कभी कभी बिल्कुल ओके चलता है। ऊपर कूलिंग भी ज़बरदस्त करता है, ठीक है। तो बताएं जनाब क्या मसला हो सकता है इसका। जनाब डीसी इन्वर्टर है, क्या करें इसका। कभी कभी चलता है तो ओके, ठंड बिल्कुल सही करता है, और कभी कभी जनाब दिन में बिल्कुल ठंड नहीं करता। 5 मिनट ट्रिप और 5 मिनट चलता है बस।